दोस्तों आपका हमारे चैनल पर फिर से स्वागत है। आज मैं आप लोगों के सामने जेब्रोनिक्स का कीबोर्ड लेकर आया हूं जो मैंने फ्लिपकार्ट से मंगाया है। आज इसे आप लोगों के साथ मैं अनबॉक्स करने वाला हूं। देखते हैं कैसा है कीबोर्ड। चलिए शुरू करते हैं। जैसे ही मैं इसे इसका पैकेजिंग मैं काट लेता हूं, देख सकते हैं इसका पैकेजिंग मैंने काट दिया। देख सकते हैं इस तरह से मैं निकाल रहा हूँ। इसे इस तरह से मैं इसे निकाल लेता हूँ। देख सकते हैं जेब्रोनिक्स का यहाँ पर ब्रांडिंग दिया हुआ है कीबोर्ड में। इस तरफ भी आप देख सकते हैं जेब्रोनिक्स ब्रांडिंग का यहाँ पर फोटो दिया गया है। जो इनके इस तरफ देख सकते हैं इसके ब्रांड में मिस्टर ऋतिक रोशन का फोटो दिया गया है। यहाँ पर K20 कीबोर्ड दिया गया है। रुपीज का भी ऑप्शन इसमें बताया गया है। यूएसबी इनफैक्ट दिया गया 104 की बताया गया और भी बहुत कुछ बताया गया। इसके साथ ब्लैक कलर का ये बताया गया। इसमें चलते हैं, इसको अनबॉक्स करते हैं। इसको हम पैकेजिंग खोलते हैं। जैसे मैं इसका टिप काट देता हूँ, मैं ओपन करता हूँ। जैसे ये ओपन हो चुका है, इसे हम इसका कवर साइड करते हैं। इसका पैकेजिंग हटाते हैं। हम देख सकते हैं दोस्तों कीबोर्ड हमारे सामने आ चुका है। पीछे मैं देख लेता हूँ इस पर जेब्रोनिक्स की पीछे दोस्तों जिस तरह से इस पर ब्रांडिंग दी गई है जेब्रोनिक्स की K20 आप देख सकते हैं। और DC 5 वोल्ट 200 mAh देख सकते हैं इस पर दिया हुआ है। उसके बाद इसके केबल है। ये केबल को भी मैं तो आपको दोस्तों खोल के दिखा देता हूँ इसका क्वालिटी कैसा है और कितना लंबा केबल है। ये देख सकते हैं केबल को दोस्तों मैंने जिस खोला ये केबल की क्वालिटी भी काफ़ी लंबी है। आपको कोई परेशानी नहीं होने वाला है इसका लैपटॉप के साथ आपको या कंप्यूटर के साथ इसका इस्तेमाल करने। की को भी आप मैं दबा के दिखा देता हूँ इसका साउंड। ये इसका स्पेस बटन हो या और कोई भी बटन हो, साउंड तो काफ़ी अच्छा आ रहा है इससे। इस लाइट इंडिकेटर दिया हुआ है, यहाँ पर 3 दिया हुआ है लाइट इंडिकेटर आप देख सकते हैं। इस तरह से इसमें सारे बटन दिए हैं। उस पर जो रुपीज का जो निशान था ये 4 बटन पर है। जो रुपीज का निशान जो हमें बताया गया था इसके द्वारा। काफ़ी हल्का दोस्तों ये आप देख सकते हैं। ये काफ़ी लाइट वेट है। आपको बहुत ही आसानी से आप कहीं भी कैरी कर सकते हैं इसे। उसी के साथ अगर आपको दोस्तों वीडियो अगर पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए। धन्यवाद।